मैं जनजाति को समझने की कोशिश करता हूँ जनजाति को सबसे ज़्यादा शोषण किसी ने किया तो कम्युनिस्ट ने और उसका ही बहिप्रकाश अलग अलग पार्टी बना के ये लोग अपने अपने जो गुस्सा है उसको प्रकट करते हैं हमारे साथ आने के बाद चाहे आई पी एफ टी हो टिपरा माथा हो हम उनके बात सुनते हैं गृह मंत्री उनके साथ बैठक करते हैं इनको इज्जत देता है इनको मान देता है सब लोग सरेंडर किया हुआ है और इससे प्रमाणित होता है जो मोदी जी से त्रिपुरा नहीं पूरे नॉर्थ ईस्ट से में लगभग सेवेंटी परसेंट एरिया में आप खत्म हो चुका है तो ये डेवलपमेंट का लक्ष्य है और जनजातियों को रोजगार चाहिए और जैसे तेरह सौ करोड़ के आसपास ए डी पी का प्रोजेक्ट ला के पहली बार बीजेपी सरकार आने के बाद तो वो लाया है और तो मानी सरकार जी ने उसको इम्प्लीमेंट किया है तेरह पैसा वो कम्युनिस्ट ने कभी भी नहीं लाया ट्राइवल के लिए तो ट्राइवल नाराज़ क्यों नहीं होगा কিন্তু অধিকারে ভাই इनका अधिकार कोई दे सकता है तो मोदी भारतीय जनता पार्टी अमित भाई और जनजाति है और हम उस दिशा में আসার পর মুখ্যমন্ত্রী ডাক্তার মানিক স্যার নেতৃত্বে দ্বিতীয় বিজেপি সরকারের দু বছর পূর্তি হওয়ার পর গতকালকে বিরোধী দলনেতা প্রতিশ্রুতির खिलाफের অঙ্গাঙ্গী প্রশাসনের নৈরাজ্যের অভিযোগ করেছেন এই দু বছর পূর্তিকে আপনি কি বলবেন দেখুন এখানে যে অপজিশন লিডার আছে আপনার মাধ্যমে বলি তাহলে আমাকে মানিক সাহায্য বলতে হবে মুখ্যমন্ত্রী মোদী আধা ক্যালেঙ্কারি ফাইলটা একটু খুলে দিই উনি কী কী করেছেন ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টে কী কী করেছেন আধা ক্যালেঙ্কারি এই সবগুলো যখন খোলা হবে তখন ওনার সব কিছু সামনে আসবে আর মনে রাখবেন উপলব্ধিতে যা বলে তা করে অনেক অনেক ধন্যবাদ স্যার